840 न्यूज, वाई न्यूज, ए न्यूज, लाइव न्यूज, श्री न्यूज के द्वारा विकास खंड बाबा बेलखरनाथ धाम ग्राम पंचायत नरसिंहपुर में सीधा प्रधान प्रतिनिधि से हम रूबरू होते हैं, संवाद करते हैं, जानते हैं सरकार की योजना धरातल पर कहां तक पहुंच रही है, आम जनमानस को क्या लाभ मिल रहा है सरकार से लेके सिस्टम तक, खेत से लेके खलियान तक। सबसे तेज योगेश मीडिया हाउस का केवल 1,06,000 समाज को जोड़ने का काम किया जाएगा, न कि समाज को तोड़ने का काम किया जाएगा। आप अपना नाम बताइए। राजेंद्र प्रसाद वर्मा, प्रधान जी प्रतिनिधि कर्मा देवी, जी। ग्राम नरसिंहपुर। समाज को क्या संदेश देना समाज चाहते को संदेश हमें पहुंचाना चाहिए, हर व्यक्ति को यह सारी योजना पहुंचे हैं? जी और जो युवा बच्चे हैं पढ़ाई जी लिखाई में अच्छा योगदान करें, खेल कूद तक पहुंचे। जी। हाँ, और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को क्या संदेश देना चाहते हैं? मुख्यमंत्री जी को ये संदेश देना चाहते हैं कि जी जो सारी योजनाएं गांव तक पहुंचे, जिससे हर आदमी, गरीब युवा के तबके के लोग प्राप्त कर सकें। जी। प्रतापगढ़ की जनता को क्या संदेश है? प्रतापगढ़ की जनता को आम संदेश ये है कि हर तरह से जुड़े रहे जी मुख्यमंत्री जी से। जी आने वाले 2024 में माननीय प्रधानमंत्री जी को आगे ले चलें और जी। उस संदेश को बढ़ाएं। चलिए ठीक है, बेलखरनाथ के अधिकारियों का सहयोग मिल रहा है? जी जी, बिलखरनाथ के सारे अधिकारियों का सहयोग मिल रहा है। जी। जी। चलिए बेबाक बेखौफ बेधड़क सबसे तेज सबसे पहले हम दिखाने का काम कर रहे हैं। केवल योगेश मीडिया हाउस का केवल एक लक्ष्य है, समाज को जोड़ने का काम किया जाएगा, न कि समाज को तोड़ने का काम किया जाएगा। सबसे तेज सबसे पहले आवाज आपकी उठाएंगे हम, आप मेरे साथ देखते रहिए। जय हिंद, जय संवाद, जय भारत।